Good morning, church. सबको शुभोदय. For this morning, let us turn to Book of Acts, chapter 6. हम देखेंगे प्रेरितों के काम छठा अध्याय. And I'll read from first two verses. पहला दो वचन पढ़ा जाएगा. Book of Acts, chapter 6, and the first and second verses. प्रेरितों के काम छठा अध्याय पहला और दूसरा वचन. I'm reading. And in those days, when the number of the disciples was multitude, there arose a murmuring of the Grecians against the Hebrews, because their widows were neglected in the daily ministration. Then the 12 called the multitude of the disciples unto them, and said, It is not reason that we should leave the word of God and serve tables. So we know the story. So as the church was growing, the disciples has been adding to the church. और यहाँ पे हम इस परिस्थिति को जानते हैं कि जैसे कलिसिया बढ़ता जा रहा था और जो विश्वासी है या चेले है वो कलिसिया में जुड़ रहे थे. And we know that as the people are growing and when they are serving and there is something going on like inequality. और हम देखते हैं ऐसे कि जैसे कलिसिया बढ़ रहा है और लोग भी बढ़ रहे हैं उनके बीच कोई ना कोई अनबन चल रहा था. So it was like, oh, you are from pastor's side, I'll give you two roties. और वो ऐसे बोलने लगे उदाहरण के लिए तुम पास्टर के तरफ से हो इसीलिए मैं तुझे दो रोटियां दूंगा. Oh, I've seen, I never seen this face, maybe, okay, just one roti bhaiya, no more. और दूसरे लोगों को मैंने तुम्हें कभी भी कलिसिया में इतनी बार नहीं देखा इसीलिए मैं तुम्हें केवल एक ही रोटी दूंगा. So that was the problem in the church. और ये हो रहा था कलिसिया में. Clearly showing the inequality in the church. मतलब हम देखते हैं उधर सबको समान रूप से नहीं परंतु उनके व्यवहार के ऊपर उनको नियम किया जा रहा था. So that was the problem, but the response of the apostles was very very amazing. और हम देखते हैं कि ऐसे परिस्थिति में जो चेलों ने यीशु मसीह के चेलों ने जो उत्तर दिया है वो बहुत ही अच्छा उत्तर था. So what they were saying is like it brethren like it is not reason that we should leave the word of God and serve tables. चेलों ने उन लोगों से ये कहा कि हमें परमेश्वर के वचन को छोड़कर खिलाने पिलाने की सेवा नहीं करनी चाहिए. Who are saying this? ये कौन कह रहे हैं? The 12 apostles. वो 12 चेले जो यीशु मसीह के साथ. Who were appointed by Jesus Christ. और वो यीशु मसीह के द्वारा नियुक्त किए गए थे. When Jesus Christ was doing the ministry, they were with Jesus Christ, and whenever like there is serving, they were very good in serving. और हम देखते हैं कि यीशु मसीह जब इस धरती पर उनकी सेवकाई कर रहे थे, तो ये लोग यीशु मसीह के साथ थे और किसी भी चीज को जब बांटने की बात आती है, तो वो अच्छी तरह से दूसरों की सेवा करते हैं. We know very well that like when Jesus was feeding 5,000. 5,000 people, like they were there. They were the only people they served. और 5,000 लोगों को जब यीशु मसीह खिला रहे थे, वो लोग वहाँ पे उपस्थित थे और उन लोगों ने ही उस आहार को उन सब में बांटा था. Simply they can say that we can do. और वो लोग साधारण रूप से बोल सकते कि हम कर सकते हैं इसे. Like they can say like they can cook, they can serve, they can do anything. इसका ये मतलब है मतलब वो पका सकते हैं और दूसरों की सेवा कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं उस खाने पीने की चीजों में. But they said. लेकिन उन्होंने कहा, It is not reason that we should leave the word of God. उन्होंने ये कहा कि यह ठीक बात नहीं है कि हम परमेश्वर के वचन को छोड़कर हम केवल खाने पीने की सेवा में लगे रहे. Nothing wrong in serving the people or doing something for the people. लोगों की सेवा करना या उनकी मदद करने में कोई बुराई नहीं है. We can say it is good. वो अच्छी बात है. But is it right? पर क्या वो सही है? The question is it good or right? यहाँ पे सवाल ये उठता है क्या वो अच्छा है और क्या वो सही है. If the 12 apostles were involved in serving, they can say, okay, he is thin, only one roti. और अगर ये 12 चेले भी केवल लोगों की सेवा करने में मतलब उनकी मदद करने में ही जुड़े रहते तो वो लोग कह सकते ये बहुत ही हल्का है या पतला है उदबला है तो हम उनको एक ही रोटी देंगे. He's putting on weight, don't give more, just only half roti. और ये जो है अपना वजन बढ़ाता जा रहा है इसीलिए आधा रोटी ही देना चाहिए. He has some health issues, so today only fasting. इसको कोई अपनी तबीयत में कोई परेशानी है तो आज ये उपवास रहेगा. So the apostles, they have the capability to manage the things. और ऐसा उनका सामर्थ था कि वो सारे चीजों को संभाल सके. But their priority was not the good, but their priority was the right. लेकिन अच्छाई करने में उनकी वो ज्यादा अहमियत नहीं दे रहे थे परंतु जो चीजें सही है उन चीजों को वो ज्यादा अहमियत दे रहे थे. They wanted to do the right thing, which is pleasing to the God. मतलब वो सही चीजें करना चाहते है जो परमेश्वर के नजरिए में वो सही है. Come on, friends, like we can do this, but you know one thing, we are devoting ourselves
to study the word of God and to deliver the word of God and to teach you and train you. वो कह रहे हैं भाई हम ये सब कर सकते हैं परंतु हम लोग अपने आप को समर्पित कर रहे हैं परमेश्वर के वचन को पढ़ने के लिए उस पे मनन करने के लिए और उसे दूसरों लोगों को सिखाने के लिए. Who are saying these words? और ये सारे बातें कौन कह रहे हैं? Once upon a time they were murmuring. Lord, how can we serve this? How can we give food to 5,000 people? और ये लोग चेले हैं, वही चेले जो एक बार यीशु मसीह के साथ कह रहे हैं कि इतने सारे लोगों को हम कैसे भोजन दे सकेंगे? But after the resurrection of Jesus Christ, after the Pentecost, they are saying that, come on, we are to serve the Lord. We have to. Do the ministry of God. We have to teach to the people. परंतु वो लोग यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बाद उस पेंतेकोस्ट के बाद ये कह रहे हैं कि हाँ हम ये चीजें कर सकते हैं परंतु हमने अपने आप को समर्पित किया है परमेश्वर की सेवकाई में. So how could they say like that? वो कैसे इतना बदलाव आया? कैसे ऐसे कह सकते हैं? The reason in once they were the servers, but now they have been transformed. And they understood their call and they are sticking to the call. और ऐसे बातें वो लोग इसीलिए कह पा रहे हैं क्योंकि पहला जो हम देखते हैं उनका परिस्थिति केवल लोगों की मदद करना अच्छाई करना था परंतु अब उनका वो बदल चुके हैं और अभी वो लोग अपने बुलावट को समझ चुके हैं. The serving the people, it depends on the heart of God. It depends on the transformation. और अगर हम लोगों की सेवा कर रहे हैं या उनकी मदद कर रहे हैं वो लागू होता है कि कैसे हमारे अंदर बदलाव आता है. So, how they are saying is like they understood the primary call, the primary responsibility that God has given to them. मतलब सबसे सबको इकट्ठा रखते हुए वो लोग ये जान गए थे कि उनका मुख्य बुलावट क्या था, सबसे अहम बुलावट क्या था, वो परमेश्वर से था. The question for us this morning is, are we doing good or right? आज हमारे लिए एक प्रश्न उठा है यहाँ पे, वो ये है क्या हम सिर्फ अच्छाई करने में लगे रहते हैं या हम सही जो है उन चीजों को करते हैं. It's like I want to earn for my family, so I'm going to Dubai. It is good. But is it right in the sight of God? उदाहरण के लिए मुझे मेरे परिवार का देखभाल करना है, उनका पालन पोषण करना है, इसीलिए पैसे कमाने के लिए मैं दुबई जा रहा हूँ. ये सही बात, ये अच्छी बात है, परंतु क्या ये सही है? So I want to take care of my family, so I don't want to continue the Bible studies. Is it good or right? और अगर मुझे मेरे परिवार की देखभाल करना है इसी कारण से मैं बाइबल क्लासेस में आगे नहीं बढ़ जाता बढ़ना चाहता हूँ, ये अच्छी बात है या सही बात है? It all depends on if whether we understood the call of God or not. ये सब लागू होता है तभी जब हम परमेश्वर की बुलावट को समझते हैं. If we understand the greater call of God, then we can identify, we can differentiate which is good and which is right. जब हम परमेश्वर की उस ऊंची बुलावट को समझ पाते हैं तब हम अच्छाई और सही के बीच में हम तुलना कर सकते हैं. So yes, it is good to do the good, but it is essential to do the right. हाँ, अच्छाई करना ठीक है, हमें अच्छाई करना चाहिए, अच्छे भले काम करना चाहिए, परंतु बहुत ही मुख्य है कि हम सही चीजें करें. Even we can see in the life of Jesus Christ also, when he was praying in the garden of Gethsemane. यीशु मसीह के जीवन में भी हम देखते हैं जब गेथसेमनी की उस वाटिका में वो प्रार्थना कर रहे थे. So he was praying like, Lord, Father, if it is your will, please remove this cup from me. और यीशु मसीह ये प्रार्थना करते हैं कि पिता अगर आपकी इच्छा है तो इस कटोरे को मुझसे आप दूर करिएगा. Yet not my will, but your will should be done. परंतु मेरी इच्छा नहीं, आपकी इच्छा है वो जो पूरी हो जाए. So for Father God, like to helping Jesus, it is not wrong. पर परमेश्वर जो पिता है उनका अपने पुत्र की सहायता करना कोई गलत बात नहीं है. If he want, he can save Jesus Christ, or like he can help Jesus Christ. और अगर वो चाहते हैं तो वो यीशु मसीह की मदद कर सकते हैं उस स्थिति में. But what essential was to save the humankind is very essential. परंतु यीशु मसीह की मदद करने से ज्यादा इस पूरे मानव जाति को बचाना परमेश्वर के लिए अहम बात था. So that's the reason he sacrificed his only son Jesus Christ for the humankind. और इसी कारण उन्होंने अपने एक लौते पुत्र को इस जगत के लिए त्यागा है. It is good to save him, to help him, but it is essential to or right to save the humankind. वो अच्छी बात है कि परमेश्वर पिता यीशु मसीह की मदद करना चाहते हैं, परंतु सबसे प्रमुख और ठीक बात ये होगा जब वो मानव जाति की रक्षा करे. The only thing is, the question for this morning is, are we serving the food? Are we eating the foods? Or
आर वी इन द पोजीशन ऑफ द अपोसल्स और आज हमारे लिए केवल एक ही प्रश्न उठता है क्या हम इस स्थान में है कि हम लोगों की मदद कर रहे हैं या इस स्थान में कि हम केवल मदद को ले रहे हैं या उन चेलों के स्थान में जो परमेश्वर की बुलावट को समझते हैं वंस अपॉन अ टाइम अपोसल्स वर दे वर ओनली द ईटर्स ओनली ईटिंग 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 और एक मुकाम पर ये जो चेले यीशु मसीह के चेले हैं वो इस स्थिति में थे कि वो केवल खाते जाते थे आफ्टर सम टाइम दे बिकेम सर्वर्स दे वर सर्विंग और थोड़े समय के बाद उनका काम यह था कि वो दूसरों की मदद कर रहे थे उस भोजन को बांटने में नाउ दे आर सर्विंग द स्पिरिचुअल फूड परंतु आज वो आत्मिक आहार की सेवा कर रहे हैं सो हाउ इट डज आर वी जस्ट ईटिंग ईटिंग एंड बिकमिंग फैटिंग क्या हम हमारा परिस्थिति कैसा है क्या हम केवल खाते हुए मोटे बनते जा रहे हैं सो व्हाट विल हैपन लाइक ईट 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 वन डे यू विल बिकम फैट और क्या होगा अगर हम सिर्फ खाते ही रहे एक दिन हम मोटे हो जाएंगे सो लाइक आई एम टॉकिंग इन स्पिरिचुअल सेंस लाइक वी आर लर्निंग द वर्ड ऑफ गॉड लर्निंग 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 एंड डूइंग नथिंग और मैं आत्मिक स्थिति में बात कर रहा हूँ केवल हम परमेश्वर के वचन को सीखते जा रहे हैं और केवल हमारा ज्ञान जो है वो बढ़ रहा है और वी जस्ट सर्विंग without knowing anything without knowing the will of god yeah hum is sthiti mein hai ki parmeshwar ki ichcha ko jane bina hum sevkai mein aage badh rahe hain yes it is good to work in the church कलिसिया में काम करना अच्छी बात है यस इट इज गुड टू सेट अप द चर्च कलिसिया की सारी तैयारी करना सभा के लिए अच्छी बात है यस इट इज गुड टू बीइंग अ हेल्पफुल टू द चर्च एंड द पास्टर एंड एल्डर्स पास्टर के लिए और अगुवाओं के लिए और कलिसिया में एक मददगार व्यक्ति बनना अच्छी बात है बट इट इज इट ओनली द कॉल दैट गॉड हैज गिवन टू यू क्या परंतु हमें एक प्रश्न पूछना चाहिए क्या वही बुलावट है हमारे जीवन के ऊपर परमेश्वर की ओर से सो वी नीड टू बी ट्रांसफॉर्म्ड and we should understand the call and then we should give priority to the primary and the greater call hame badalna chahiye parmeshwar ki bulavat ko samajhna chahiye aur hamare jeevan mein jo uncha bulavat hai usko ahmiyat dena chahiye so let us think about ourselves isliye aaj hum apne bare mein hum gaur kare so are we the eaters क्या हम खाने वाले हैं और वी द सर्वर्स या उस झुंड में है जो केवल सेवा कर रहे हैं और वी द लीडर्स हु कैन टेक द वर्ड ऑफ गॉड एंड मेक डिसिपल्स इन द वर्ल्ड या उन अगुवाओं के स्थान में हम है जो परमेश्वर के वचन को दूसरों को सिखाकर हम चेले बना सकते हैं इट ऑल डिपेंड्स ऑन understanding the call ye sab lagu hota hai jab hum parmeshwar ki bulavat ko samajhte hain and understanding the call is dependent on the walk with the Christ aur tabhi hum parmeshwar ki bulavat ko samajh pate hain jab hamara unke sath ek chal chalan hota hai har din hum unke sath chalte hain so in our decisions also let us not just think about the good let us do the right thing isliye hamare nirnay mein bhi hum keval achhai ke bare mein na soche parantu jo sahi hai uske bare mein hum nirnay le what I am doing for my family is good but is it right or wrong main jo apne parivar ke liye kar raha hu wo achhi baat hai par kya wo sahi hai is it right to sacrifice the ministry just for the sake of my to take care of my family केवल अपने परिवार की देखभाल करने के लिए अपने सेवकाई को छोड़ना क्या वो सही बात है so it all depends upon the walk with your with the Christ ये सब लागू होता है जो हमारा चाल चलन है परमेश्वर के साथ so may God give us the understanding and walk with him परमेश्वर हमें समझदारी दे उनकी इच्छा के बारे में thank you very much धन्यवाद